हेलो दोस्तों, आप सबों को मेरा ब्लॉग में स्वागत है। उम्मीद करती हूँ आप लोग सब परिवार बहुत खुश होंगे, बहुत हेल्दी होंगे। तो आप लोगों को बताया था जैसा कि मेरी छोटी बेटी ब्यूटी का तबीयत ख़राब है, तो फिर उसको अभी देखिए हॉस्पिटल लेके आई हूँ। इधर लाइन में सब कोई लगे हुए हैं, तो जो है मैं भी लाइन पे लगी हुई हूँ क्योंकि टिकट करवाना पड़ता है ना। और अभी मतलब पहले सिस्टम दूसरा था, अभी आधार कार्ड मांगता है, मतलब जो भी पेशेंट हो तो उसका आधार कार्ड मांगता है। तो फिर ब्यूटी इधर देखिए बदमाशी कर रही है, वो मतलब मैं लाइन में लगी हूँ और ये इधर उधर घूम रही है। मतलब वो छोटा बच्चा है ना, वो तो एक जगह रहेगा नहीं। तो देखिए इधर मैं लाइन पे हूँ, अभी थोड़ा देर में टिकट मिल जाएगा, उसके बाद में फिर जो है डॉक्टर सबके वो दिखा के और जल्दी से घर आ जाएंगे। कहाँ है पापा? हम कर रही है ना। हाँ पापा कहाँ है? उधर पापा ड्यूटी गए बेटा। दीदी स्कूल गई है। हाँ दीदी स्कूल गई है ना। हाँ तुमको बुबू हो रहा है ना? पापा को हो रहा है? नहीं तुमको हो रहा है। अब बोलेंगे ना डॉक्टर को सुई देने के लिए। दो गो सुई। हाँ 2 गो सुई मिलेगा, वो दूसरे वो इसमें सुला के देख रही है ना। वो लेके जा रहे हैं, व्हील चेयर लेके जा रहे हैं, ट्रॉली, उसी में सुला के 2 गो सुई देने बोल देंगे, ठीक है ना। बहुत बदमाशी कर रही है, इसको सुई दे देंगे तो ठीक है ना। मम्मा को सुई मिलेगा, यहाँ पर सुई मिलेगा। किधर सुई मिलेगा? मेरा बाल को नहीं खींचो, इधर रुमाल का है फेंकी। अरे बाप रे, हम लोग तो उल्टा साइड में हैं। चल चल चल, देखिए कितना सारा भीड़ है हॉस्पिटल में। मतलब कि आज संडे मंडे ट्यूसडे है, तो मतलब ओपीडी जिस दिन खुला रहता है उस दिन बहुत ज़्यादा भीड़ रहता है, और जिस दिन खुला नहीं रहता उस दिन थोड़ा सा कम रहता है। ब्यूटी जो है वो पैदल पैदल जा रही है। ब्यूटी ना पापा चुपा चुपा। पापा कहाँ है? किधर है? उधर है। अच्छा ठीक है, चलो ठंडा लग रहा है, जल्दी जल्दी धूप में चलो। हाँ धूप में चलो जल्दी जल्दी। हाँ धूप में चलो, धूप में। हाँ हाँ पापा आ रहे हैं, चलो। हाँ आ रहे हैं पापा, चलो ना। पापा आ रहे हैं। पापा पापा जल्दी जल्दी आ पापा, ब्यूटी के पास, ब्यूटी बुला रही है ना। हाँ पापा आ रहे हैं। मतलब बिल्डिंग का इस बार आए हैं तो कलर हो रहा है, पहले जो है दूसरा कलर था। देखिए पीछे साइड में हल्का हल्का ये वाला कलर था, और इस बार में मतलब एक ऐसा कलर दे रहे हैं, मस्त दिख रहा है पूरा। आगे तो पूरा जो है कांच का बना हुआ है, और इधर चप्पल किधर खोले, चप्पल किधर खोले, इधर चप्पल खोलते हैं। आजा, हाँ चप्पल खोलेंगे इधर, ठीक है। हाँ यहाँ पर चप्पल खोल देते हैं। तुम पहनो, तुम पहन लो बेटा, तुम नहीं करो, तुम भी खोलेगी। पैदल पैदल चलो, चलो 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 चलो, आगे आगे चलो। हाँ आगे आगे चलो, चलो चलो, चढ़ो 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 चढ़ो, जल्दी चलो चलो। हाँ चलो चलो इधर, चलो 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 जल्दी आ ब्यूटी। इधर इधर आजा, चलो इधर लाइन में खड़ा हो, यहाँ पे खड़ा हो। हाँ रुक जा, लाइन में रहो, अभी नहीं जाओ, ठीक है ना। हाँ देखिए बाबू सब कहाँ, किधर है? ओहो खाऊ खाऊ खाली हो रही है। बाबू सब किधर है? बाबू सब के पास जाएगी, बैठे रहो ना, ठीक है ना। हम वहाँ बाद में बैठेंगे बेटा, हम उधर जा रहे हैं, इधर इधर बैठेंगे, पूरा खाली है, तुम वहीं पर बैठे रहो ना। रुमाल दें, रुमाल दें, रुमाल दें रे, तेरा टोपी और तेरा रुमाल पहनो, टोपी टोपी पहनो। अच्छा चलेगा, वैसे भी चलेगा, ठीक है।
हाँ वाह कितना सुंदर दिख रही है। वाह ब्यूटी चल रही कमर पकड़ के। ऐसे कौन चलता है रे? कैसे चलते हैं कमर पकड़ के? ब्यूटी कमर पकड़ के कैसे चलते हैं? पापा चलता है कमर पकड़ के। हाँ कौन चलता है ऐसे? पापा। अच्छा पापा और दीदी चलती है। अच्छा हम पापा को बोल रहे हैं ब्यूटी कमर पकड़ के चलती है और दीदी को भी बोल दे रहे हैं ना। ठीक है ना? हाँ बोल देंगे। अच्छा ठीक है सबको बोल देंगे पापा को। ठीक है हाँ ठीक है। तो आप लोगों को बताएं कि अभी हम ब्यूटी को जो है ना मतलब ब्यूटी को लेके हम हॉस्पिटल गए थे। तो फिर हॉस्पिटल से आ गए और इधर देखिए ब्यूटी टीवी देख रही है। और फिर हॉस्पिटल के मतलब नहा के नहीं गई थी ब्यूटी। तो फिर आने के आई उसके बाद में उसको नहला दी। उसके बाद में फिर अभी ये दूसरा ड्रेस पहनी है और मतलब नाश्ता उस्ता करके हम बर्तन वर्तन नहीं धोए थे। अभी बर्तन वर्तन जो है वैसे ही रखा हुआ है। तो अभी जा रहे हैं बर्तन धोएंगे और कपड़ा सुबह का मतलब सारा खोला हुआ है वो भी है। तो धूप किया हुआ है तो धो देती हूँ तो सूख जाएगा। पानी भी है तो अभी जा रही हूँ मतलब कपड़ा धोने बर्तन धोने आप लोगों को दिखाती हूँ। इधर देखिए कुछ कुछ कपड़ा है इसको सर्फ में अभी जोड़ के निकाल दूँगी। मतलब गंदा तो ऐसा नहीं होता है लेकिन भी थोड़ा बहुत मतलब सर्फ में धो देने से क्या होता है ना जो पसीना उसीना जो गंद रहता है वो सब ख़त्म हो जाता है। और फिर इधर देखिए बर्तन खाना वाना खा के बर्तन रखे थे धोए नहीं हैं तो फिर इसको भी अभी धो दूँगी। उसके बाद में फिर से मतलब दोपहर का टाइम हो गया है खाना खाने का तो खाना वाना खा लूँगी और एक ही बार सबको धो के रख दूँगी। और इधर पानी है नहीं तो पानी ऐसे ही बेकार वेस्ट हो जाएगा ना तो इसी के लिए कपड़ा धो देती हूँ। बेटी इधर चुपचाप बैठ के देख रही है। ब्यूटी ना बहुत बदमाशी कर रही है। हम पढ़ रहे हैं हमको भी पढ़ने नहीं दे रही है। अपने को पढ़ने के लिए दी तो पूरा ये दे फाड़ उड़ चीड़ के यहाँ पे रख दी है। ये दे सब तरफ इधर ये दे इधर किताब दी तो ये फाड़ चिड़ के रख दी है और हम पढ़ रहे हैं हमको भी पढ़ने नहीं दे रही है। बहुत बदमाश हो गई है। ये दे अब फाड़ चिड़ के वो खा रही है उसको खाने को नहीं मिला है कुछ ना। बदमाश खाली बदमाशी करती है पिटाई मिलेगा समझ गई ना। अभी क्या कर रही है उसको चौक और सिलेट दी तो सिलेट में लिख लेती है। उसको कपड़ा दी हूँ एक कपड़ा दी हूँ मिटाने के लिए उसमें नहीं मिटा के जीभ में चाट रही है। फिर हम चिल्लाएँ फट से मुंडी उठाती है सो ली है और लिख रही है और जीभ में चाट रही है। उसको मिटाने के लिए कपड़ा दी हूँ और कपड़ा में नहीं मिटा रही। इतना बदमाश है आजकल ना बड़ा हो रही थोड़ा सा होशियार हो रही है। बहुत बदमाशी करती है इतना बदमाशी करती है क्या तो बोलूँ कितना करती है। रुको ब्यूटी खड़ा होने के बाद अच्छा से चलो चलो कृष्ण ने रघुनाथ को आपको मारने के लिए कहा। चल खड़ा हो। ये रघु तुम लोग इसे बाहर क्यों निकल गए? चल खड़ा हो। देखो पुलिस आ गई पकड़े जाओगे। तू बदमाशी कभी भी खड़े खड़े मुंह मत करो। जाओ निकाल के बोलो ना। और दीदी उधर है। और क्या है? देख ब्यूटी मार रही है। ओए मर के गया मर अरे बोलो हम बन करेंगे मार रही है। समझ में नहीं आता समझ में आता ना समझ में नहीं आता ना समझ में नहीं आता ना समझ में नहीं कर रहा नहीं आ हर्षई दीर्घई ओ आ हर्षई दीर्घई हर्षऊ दीर्घऊ री ए आई ओ
B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z Z बोलो बेटा Z हाँ क से कबूतर कैसे कबूतर चलो हाँ बाबा तेरा मुंडी ने देखा